सांप कितनी भी फुर्ती से बिल्ली पर अटैक करे लेकिन बिल्ली अक्सर बच ही जाएगी। पर कैसे? इसका राज छिपा है बिल्ली के बिजली जैसे रिफ्लेक्स में, जो कि आप इस वीडियो में देख सकते हो। इसमें सांप बिल्कुल बिल्ली के मुंह के पास आ जाता है और पीछे हटने के बजाय बिना डरे बिल्ली उसे देखती रहती है। और जैसे ही सांप अटैक करता है तो इतने से टाइम में बिल्ली पीछे हटकर चाटा भी मार देती है, क्योंकि जहां सांप का रिएक्शन टाइम 44 से 70 मिली सेकेंड्स होता है, वहीं बिल्ली का सिर्फ 20 से 70 मिली सेकेंड्स होता है। तभी तो इस बिल्ली में इतना कॉन्फिडेंट था।